हाय हेलो दोस्तों, नमस्कार, प्रणाम। कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ अच्छे होंगे। मैं भी ठीक हूँ और मैं आप लोगों को कुछ बताने जा रही हूँ। आज वीडियो को पूरा देखिएगा, तभी तो पता लगेगा कि मैंने क्या बताया है। और आप लोग ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए। आप लोग के सपोर्ट से मेरा 50 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो गया। ऐसे ही अपना प्यार दुलार बनाए रखिए। और ये है हमारा घर जहाँ मैं रहती हूँ, दिखाती हूँ मैं आप लोगों को। वीडियो में बने रहिए, देखिए। ये देखिए, बस यही है। और मैं भी ऐसे ही मजबूरी में ही बनाती हूँ, कोई शौक़ से बनाती नहीं हूँ। बस आप लोग अपना सपोर्ट बनाए रखिए। एक लाइक एक सब्सक्राइब से कुछ हो नहीं जाएगा, लेकिन हाँ, आपके एक सब्सक्राइब से मुझे सपोर्ट मिल जाएगी। यही यसी। और मेरा नाम शिवांगी है, यही यसी है। और क्या ही बताऊँ आप लोगों को, गर्मी तो इतनी होती है, लेकिन रात को थोड़ी सी बारिश हुई थी, थोड़ा अब ऐसा लग रहा है कि टेम्परेचर कम हुआ है। बाकी कुछ ज़्यादा नहीं हुआ है, लेकिन हाँ, फिर भी पहले से थोड़ी राहत मिली है। क्या बताऊँ, फिर हालत ख़राब हो जाती है। मैं तो टाइम नहीं मिलता घर के काम से, बच्चे से, फिर भी मैं थोड़ा बहुत टाइम निकाल के आप लोगों के लिए वीडियो शूट करती हूँ। आप लोग अपना सपोर्ट बनाइए। और मैं अपने बारे में आज पूरा बताने वाली हूँ, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। मेरा नाम शिवांगी है और मैं बिहार से हूँ, और मैं यहाँ अभी दिल्ली में रहती हूँ। इसके पापा यही काम वाम करते हैं, तो मैं भी यहीं रहती हूँ बच्चे को पढ़ाने के चक्कर में। फिर मेरे 3 लड़की हैं। ये तो छोटी वाली है, ये देखिए। ऐसे आई ना, हाय बोल, आना इधर आ, बोल हाय दोस्तों। हेलो, हाय दोस्तों। कैसे आप लोग? कैसे आप लोग? आशा करती हूँ अच्छे होंगे। आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, अभी इसको बोलने नहीं आता है, लेकिन धीरे धीरे सब सीख जाएगी। छोटी है अभी। बस एक और लड़की है। आजा इधर, आजा तू भी आजा। हाय दोस्तों। नमस्कार। नमस्कार। यही तीनों लड़की है। बस इसके पापा इतना पैसा कमा नहीं पाते कि मैं कुछ कर सकूँ। क्या बताऊँ, मैं आप लोगों को बताऊँगी आगे वीडियो में, अगले ब्लॉग में सब बताऊँगी। फिलहाल बस आज आप मेरे बारे में ही जानिए, इससे ज़्यादा क्या। और मैं वीडियो शूट करती हूँ। वीडियो कैसा लगता है आप लोगों को, शॉर्ट वीडियो में जाके देखिएगा। और ये मेरा फर्स्ट ब्लॉग है, मैं पहली बार ये ब्लॉग डाल रही हूँ। और आप लोग इसमें इतना प्यार दुलार दीजिएगा कि ब्लॉग इतना आगे जाए कि मुझे भी सपोर्ट मिले। और कौन कौन भैया बहन जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं, उसमें से बताना कि कौन कौन बिहार से है, क्योंकि मैं भी बिहार से हूँ। क्या बताऊँ, सुबह टाइम अभी हो रहा है 1 बज रहा है दोस्तों। खाना पीना तो हो गया, आप लोगों का हुआ या नहीं कमेंट करके ज़रूर बताना। मेरा तो हो गया। मैंने बनाया था आज सब्ज़ी चावल। ऐसे तो मैं दिन बाय कर रही है। ऐसे तो मैं दिन में रोटी बनाती हूँ, लेकिन आज रोटी नहीं बनाई, क्योंकि रोज़ रोज़ रोटी खाने में अच्छा नहीं लगता, तो इसलिए मैं आज सब्ज़ी चावल बनाई हूँ। आप लोगों को क्या अच्छा लगता है कमेंट करके ज़रूर बताना। मुझे तो चावल अच्छा लगता है, क्योंकि हमारे बिहार में ना
चावल लोग बहुत शौक से खाते हैं और मैं भी खाती हूँ, मुझे भी बहुत पसंद है चावल। तो मैंने वीडियो भी शूट नहीं किया एक भी, अब सोच रही हूँ करने का, क्यों काम हो जाता है इतना ना कि टाइम ही नहीं मिल पाता है वीडियो शूट करने का। ये बाल छोड़ा इसमें दर्द होता है। ये देखिए और सब बताइए दोस्तों, आप लोग कैसे हैं, कैसे नहीं हैं, बताइएगा ज़रूर। ये देखिए मैं यहाँ रहती हूँ, यहाँ का लुक ऐसा है, देख रहे दोस्तों, इतना सारा काम पड़ा है, बर्तन पड़ा है, फिर भी मैं, ये देखिए ऐसा है यहाँ का लुक। मैं ऊपर में रहती हूँ इसलिए थोड़ी गर्मी भी ज़्यादा लगती है, किराए के घर में रहती हूँ, कोई अपना घर नहीं है, ऐसा मत सोच लीजिएगा, गलत फहमी में मत रहिएगा, किराए के घर में रहती हूँ। क्या करूँ, अब सबके पास तो इतने पैसे होते नहीं है कि खुद का घर ले ले, उसी में से मैं भी हूँ। बस अपना ज़िंदगी काटते हुए ऐसे तैसे करके। चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। नमस्कार, प्रणाम, स्वस्थ रहे, मस्त रहे, खुश रहे आप लोग, बस बाय बाय।